بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محترم ناظرین کرام، احکام دین کا پروگرام پیش خدمت ہے. آپ کے سوالوں کے جواب ہم کتاب و سنت کی روشنی میں پیش کر رہے ہیں، تو آئیے ہم اب سوالوں کی طرف چلتے ہیں اور ان کے جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اچھی توفیق دے. آج کا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ قبر کے پاس کچھ لوگ دفن کرنے کے بعد اذان و اقامت دیتے ہیں. وہ پوچھنا ہمارے بھائی پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا یہ درست ہے، کیا یہ ثابت ہے، کیا یہ ایک اچھا کام ہے جسے کرنا چاہیے، یا کہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ اس کے لیے تو کوئی دلیل نہیں ہے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے اندر بھی صحابہ کرام کا انتقال ہوا، اور سبھی تاریخ پڑھنے والے، سیرت نبی کا مطالعہ کرنے والے جانتے ہیں کہ عثمان ابن مذعون کی وفات ہوئی، اور اسی طرح سے احد کے میدان میں بہت سے صحابہ کرام کا انتقال ہوا، شہید ہو گئے، اور اس کے بعد بھی آپ کی مدنی زندگی اور یہ تو 10 سال رہی. مدینہ منورہ سے پہلے مکہ کی زندگی میں بھی آپ کی بیوی خدیجہ کا انتقال ہوا، اوروں کا بھی انتقال ہوا ہو، تو آپ کی وہاں 13 سالہ زندگی بھی رہی. لیکن جبکہ نماز کی فرضیت پہلے بہت پہلے ہو چکی تھی، لیکن مدنی زندگی جس میں احکام کثرت سے نازل ہوئی اور آپ کو بتائے گئے، اس میں سے کہیں بھر یہ تذکرہ نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کسی صحابی کی موت پر دفن کے وقت اذان کہلوائی ہو اور اقامت دلائی ہو. تو جب یہ بات ثابت نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں، اور نہ ہی صحابہ کرام کی تاریخی روایات اور سیرت میں ثابت ہے کہ آپ نے ایسا کیا ہے، یعنی صحابہ کرام نے، تو پھر ہمیں یہ اذان، ایک طرح سے ہم یہ نیکی کا کام، عبادت کا کام کرتے ہیں، یہی سمجھ کے کرتے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی اگر یہ نیکی اور عبادت کا کام اس وقت صحیح ہوتا ہے جب اس پر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے کوئی آیت اتاری گئی ہو، یا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا ہو، یا آپ نے ایسا کیا ہو اور آپ نے ایسا کہا ہو، تب تو یہ بات ثابت ہوتی ہے. لیکن آپ نے نہ کہا نہ کیا، نہ قرآن مجید کی کوئی آیت دلالت کرتی ہے، اور نہ ہی آپ کے صحابہ کرام نے ایسا کیا کہ کسی بھی مردے کو دفن کرنے کے وقت وہ اذان یا اقامت دیتے ہوں. تو جب اذان اور اقامت ان سے ثابت نہیں ہے، تو حق تو یہ ہے کہ ہمیں بھی انہی لوگوں کے راستے پہ چلنا چاہیے جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کی صحبت کے لیے اختیار کیا، جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین لوگ ہماری صدی کے لوگ ہیں، اور اس کے بعد جو ان کے بعد آئیں گے دوسری صدی کے لوگ ہیں، اور اس کے بعد جو ان کے بعد آئیں گے تابعین، اور ان کی اتباع کرنے والے اتباع تابعین، جن کو کہتے ہیں تابعین کی اتباع کرنے والے، یعنی تیسری صدی کے وہ لوگ ہیں. تو جب ان لوگوں کے اپنے طریقہ کار سے یہ بات ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے کسی کے مرنے کے بعد دفن کرتے وقت کسی کی جگہ پر جا کے وہاں پر جا کر کے اذان کہی ہو یا اقامت کہی ہو، تو پھر اس کے لیے ہمیں کرنے کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یہ پہلے سبقت لے جانے والے لوگ انصار اور مہاجرین میں سے، یعنی جو اولین مسلمان تھے انصار و مہاجرین میں سے، اور جو لوگ ان کے بعد آئے، یعنی صحابہ کرام کی زندگی میں ان سے ملاقات ہوئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات تو نہ ہوئی، لیکن جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور ان سے اپنے اخلاق و عادات اور اطوار و عادات عبادات سب کچھ لیا، ان کو دیکھنے والے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین اتبعوہم باحسان، جن لوگوں نے ان کی یعنی صحابہ کرام کی اتباع کی، یعنی جن کو ہم تابعی کہتے ہیں، اچھی طرح سے اتباع کیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، تو اللہ ان سے راضی ہے اور وہ لوگ بھی اللہ سے راضی ہیں. تو جب اللہ ان کے اعمال سے راضی ہے، ان کے عمل کے اندر دفن کے وقت اذان اور اقامت کہنے کا تذکرہ نہیں ہے،
तो जिनसे अल्लाह राज़ी उनके तरीक़े पर हमको भी अमल करना चाहिए और नई कोई चीज़ नहीं बनानी चाहिए। वैसे भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मन अहदथा फ़ी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्दुन, जिस किसी ने हमारे इस मामले में यानी दीन के अंदर, दीन के जो अहकाम हैं, दीन के जो मसाइल हैं, उनमें कोई ऐसी चीज़ बना दी जो नई है, जिनका जिसका दीन से कोई सबूत नहीं, जिसका दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं, फहुआ रद्दुन, तो वो चीज़ मरदूद हो जाती है। यानी दीन के लिए हमें दलील कुरान व हदीस से मिलनी चाहिए, सहाबे किराम के अमल से मिलनी चाहिए, और जब ऐसा ना हो तो हम अपनी तरफ से कोई मसला बढ़ा दें और इसमें उसके लिए कोई दलील उस ज़माने से ना हो, यानी कुरान से ना हो, हदीस रसूल से ना हो, सहाबे किराम जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को देखा और उसकी हकायत की, उनसे सीखा, उनके अमल से ना हो, तो फिर हमें उससे बाज रहना चाहिए। एक रवायत के अंदर ये लफ्ज़ है, जाए फ़ोह अमल अमरन लैसा अलैहि अमरुना फ़ोह रद्दुन है, मन अहदसा फ़ी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु, जो उसको मैंने सुना कि जो हमारे इस दीन के अंदर कोई नई चीज़ बनाए जो उसमें से नहीं मानी जा सकती है, वो चीज़ मरदूद है। और ये कहा मन अमिर अमरन, जिस किसी ने ऐसा कोई अमल किया जिस पर हमारा हुक्म नहीं लगा हुआ है कि ऐसा करो, फ़ोह रद्दुन, तो वो चीज़ भी मरदूद है। तो ये मुस्लिम की रवायत है, और पहली रवायत जो हमने सुनाई वो भी मुस्लिम के है, और इसी तरह से बुखारी में भी है। इसी तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान जो मुस्लिम शरीफ में मजकूर है, जो आपने खुतबे में के आखिर में कहा करते थे, वो शरल उमूर मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअ व कुल्लु बिदअतिन ज़लाला, या कि कुल्लु बिदअतिन ज़लाला, कि सबसे बुरी चीज़ें वो हैं जो दीन में नई बनाई जाती हैं। दीन का लफ्ज़ जो हम बार बार कहते हैं, दीन में नई बनाई जाती हैं। इसलिए दीन तो अलयौमा अकमल तो लकुम दीनकुम व अतमम तो अलैकुम नेमती व रज़ी तो लकुम इस्लाम दीना की आयत से दीन मुकम्मल हो चुका है। अलयौमा यानी रसूल को फरमाया गया, यह हजतुल वदा से पहले की आयत है, कि जब आप हज कर रहे थे उस दरमियान ये आयत उतरी थी, अलयौमा अकमल तो लकुम दीनकुम, आज हमने तुम लोगों के लिए अपना दीन मुकम्मल कर दिया है। तो जब दीन मुकम्मल है तो रसूल के दीन में कोई नई चीज़ बना के उस पर अमल की जाए, उसके लिए दलील ना हो, तो उस चीज़ को छोड़ देना चाहिए, उसी को बिदात कहते हैं। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये फरमान, हज़रत जाबिर की हदीस जो हजतुल वदा की मशहूर सी हदीस है, और उसमें आपने यही कहा था कि शरल उमूरी मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअ, या उसे आप की उमूमन हदीस जो आई हुई है, मन अहदसा फ़ी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु, इन सब को मद्देनज़र रखते हुए जवाब यही दिया जा सकता है कि अज़ान और इकामत की बात ना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र में किसी को दफन करने किया, ना इसका हुक्म दिया, ना सहाबे किराम ने किया, तो ये चीज़ अपनी जगह मरदूद है। ऐसा करना ये बिदात के दर्जे में दाखिल हो जाता है। आइए हम एक और सवाल की तरफ आते हैं, जो वो भी अज़ान से मुतालिक है, और उन्हीं भाई का भेजा हुआ है। वो दूसरा सवाल अज़ान से मुतालिक पूछते हैं कि अज़ान देने के बाद बुलंद आवाज़ से अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या बुलंद आवाज़ से अज़ान के ख़त्म करने के साथ ही, उनका मकसद वही है कि जो मुअज्ज़िन इमाम के इमाम अज़ान ख़त्म होने के बाद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मद वाला आलिही के अल्फाज अदा करता है, तो क्या यह है इस सिलसिले में कोई सबूत उसके पास होता है, कैसे ये बात कही जाती है और इसका क्या हुक्म है। मैं इसके जवाब देने के लिए आपको बताऊंगा कि जी हाँ, अज़ान के बाद तो अल्लाह के रसूल पर दरूद भेजना चाहिए, इसका तो हुक्म आया हुआ, लेकिन कैसे और किस तरह से होना चाहिए वो भी जानना चाहिए। इसलिए कि कोई भी चीज़ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में किसी कैफियत के साथ मजकूर हो, या आपने उसका एक अमूमी हुक्म दिया हो, उस हुक्म को ले करके आप किसी ख़ास जगहों के लिए हमेशा के लिए उसको नाफिज कर दें, ये नहीं सही है। सही ये है कि आपने जहाँ जिस जगह जिस वजह से जिस जगह पर कहा है उस तरह से कहना चाहिए, और अपनी तरफ से किसी हुक्म को लेकर हर जगह नहीं बढ़ा देना चाहिए। आप देखते हैं कि शरीयत में हुक्म आया कि नवाफिल कसरत से पढ़ो, अल्लाह ने फरमाया कि अब बंदा मुझसे ज़्यादा करीब होता है जब फ़राइज़ को अदा करता है, और ये नवाफिल उसको मुझसे क़ुर्बत में और करीब कर देते हैं। लेकिन यही नवाफिल बाज़ अवकात, जैसे नवाफिल नमाज जो है, बाज़ अवकात अच्छी चीज़ है, इसका हदीस में हुक्म आया हुआ है, अल्लाह ने इसको पसंद किया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ते थे, लेकिन बाज़ अवकात में आपने उसको अदा करने से रोक दिया है।
यही नवाफिल जो हम रात में पढ़ सकते हैं, और कहा गया सलातुल लैल व नहारे मथना मथना, नवाफिल की नमाज़ें दिन में हों या रात में हों दो दो रकात पढ़ी जाती हैं, और रसूलुल्लाह सल्लम पढ़ते थे। और आप तो तहज्जुद की नमाज़ भी पढ़ते थे, मगरिब से पहले, मगरिब के बाद, और भी ईशा के पहले, ईशा के बाद, फजर के पहले, ये सब नवाफिल ही हैं, तो इनके पढ़ने का हुक्म है। लेकिन यहीं देखिए, नवाफिल में एक जो दो जगह ऐसी भी है जहाँ आपने मना किया है, जैसे जिस किसी ने फजर की नमाज पढ़ ली तो उसको फिर नवाफिल नमाज पढ़ना, सूरज ना निकले जब तक पढ़ना मना है, निकल जाए उसके बाद सूरज, तो उसको सलातुल ज़हा पढ़िए, सलातुल अवाबीन पढ़िए, आप अपने जितने नवाफिल बाद में पढ़ना चाहते हैं, 10, 20, 25, 50 जो भी पढ़ना चाहते हैं पढ़िए, इससे कोई भी मानिए। लेकिन फजर की नमाज के बाद यही नवाफिल फजर पढ़ने के बाद मना हो जाते हैं जब तक कि सूरज निकल के बाहर ना जाए। ऐसी असर की नमाज कोई पढ़ लिया तो उसके लिए भी नवाफिल का अदा करना मना हो जाता है। अब आप ये देख रहे हैं कि नवाफिल की अदायगी का आपने हुक्म दिया है, लेकिन इसका कोई ये मतलब समझे कि आपने हुक्म दिया हम जब चाहें पढ़ सकते, इसलिए कि आपका हुक्म मौजूद है? नहीं, आपका हुक्म मौजूद है, उसके लिए वक्त भी मुतय्यन होता है, किसी वक्त में आपने तो कहा पढ़ो, किसी वक्त में नहीं कहा पढ़ने के लिए। अजान देने के लिए आपने हुक्म दिया है, अजान आपके ज़माने में होती थी, मक्का में भी होती थी, मदीना में भी होती थी, और मुअज्जिनीन थे, और आपने फरमाया अपनी एक हदीस में, इदा समीतुमुल मुअज्जिन फ़क़ूलू मिस्लमा यक़ूलुल मुअज्जिन, जब मुअज्जिन को अजान देते हुए सुनो तो तुम जैसे अजान मुअज्जिन देता है उसी तरह के अल्फाज आप भी अदा करो। सुम्मा सल्लु अलैया, और उसके अजान के ख़त्म होने के बाद मेरे ऊपर दरूद भेजो। फ़इन्ना मन सल्ला अलैया वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि बिहा अशरा, इसलिए कि जिस किसी ने मेरे ऊपर एक बार दरूद भेजा, अल्लाह ताला उस पर 10 मरतबा दरूद भेजते हैं। थुम्मा सल्लल्लाहु लियल वसीलता, फिर दरूद भेजने के बाद मेरे लिए वसीला की दुआ मांगो। मैं भी वो रवायत सुना था, इसमें वसीले का तस्कर, इसका आपने जिक्र किया, इसलिए कि आपने अजान के बाद की जो दुआ सिखाई है उसमें वसीले का तस्करा है। आप फरमाते हैं, फ़इन्नहा मंज़िलतुन फ़िल जन्नति ला तंबगी इल्ला लिअब्दिन मिन इबादिल्लाहि व अर्जू अन अकूना अना हुवा। आप कहते हैं कि वसीला एक ऐसा मकाम है जन्नत के अंदर कि किसी भी बंदे के लिए मुनासिब नहीं है इल्ला जिसके लिए अल्लाह चाहे, और मैं चाहता हूँ, मुझे उम्मीद है कि मैं ही होऊंगा उसका मुस्तहिक। फमन सअल लिय वसीला, तो जिसने मेरे लिए मकाम वसीला तला मांगा, हलत लहु शफ़ात, तो उसके लिए मेरी शफ़ात हलाल हो गई। ये मुस्लिम शरीफ की रवायत है। अब आपने जो कहा है कि वसीला मांगे, ये आपने बताया कि जैसे कि जाबिर की रवायत है जो बुखारी शरीफ में है, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया है, मन काला ही न यस्मा निदा, जो आदमी अजान सुनने के बाद ये कहता है, क्या कहता है, अल्लाहुम्म रब्ब हाज़िहि दावति तामति वस्सलातिल क़ाइमति आति मुहम्मदिल वसीलत वल फ़ज़ीलत वबअथ मक़ामन महमूदा अल्लज़ी वअदतहु। आप फरमाते हैं, हल्लत रहू शफ़ाती यौमुल क़ियामत, कि जिस किसी ने अजान सुनने के बाद ये दुआ पढ़ी जो अजान के बाद पढ़ी जाती है, जिसको मैंने अभी सुनाया, तो आप कहते हैं हल्लत रहू शफ़ाती यौमुल क़ियामत, तो क़ियामत के दिन मेरी शफ़ात उसके लिए हलाल हो गई, यानी मैं उसकी शफ़ात करूँगा और अल्लाह ताला उसको शफ़ात के दर्जे में दाखिल करेंगे जिसको मैं शफ़ात करूँगा। तो आपने कहा कि हर किसी को पढ़ना चाहिए, लेकिन अजान भी आपने सिखाई है कि अजान कैसे कैसे कही जानी चाहिए, अजान के अल्फाज क्या हैं जिनको बुलंद आवाज़ से कहा जाता है। दरूद पढ़ने के बारे में, सलात पढ़ने के बारे में आपने ये नहीं कहा कि उसके साथ ही मिला के ज़ोर से पढ़ो जैसे अजान देते हो, अजान का टुकड़ा बना दो, बल्कि आपने अजान सिखाई कि अजान कैसे कैसे दी जाती है, जिसके आखिर में ला इलाहा इल्लल्लाह का लफ्ज़ आता है, यहाँ तक आपने अजान बताई है। लिहाजा अगर कोई मुअज्जिन अजान देने के बाद उसी जगह से उतनी ही बुलंद आवाज़ के साथ है, ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के बाद उसके साथ ये दरूद पढ़ना भी जोड़ देता है, जिस भी अल्फाज से जोड़ता हो, ये उसके लिए दुरुस्त नहीं है। ये आप पूछेंगे, हदीस में आया कि दरूद पढ़ो, और आप कहते हैं कि दरूद नहीं पढ़ो, मैं कहता हूँ ठीक, दरूद पढ़ने का हुक्म आया है, एक आम हुक्म है कि जो अल्लाह के नबी पर दरूद भेजता है, अल्लाह ताला उस पर अपनी 10 रहमतें नाजिल करते हैं। और यहाँ भी आपने कहा, चूँकि इसमें भी रसूल का नाम आता है, वशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह के अंदर, तो आपने कहा अजान ख़त्म हो जाने के बाद, अभी तो मशगूल हो अजान के साथ, अजान के अल्फाज का जवाब देते हो,
उसके बाद जब ख़त्म हो जाए तो मेरे ऊपर दरूद भेजो, और चाहे छोटी सी दरूद पढ़ते हो लेकिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात तो होनी चाहिए। और उसके बाद चाहे आप दरूद इब्राहिमी पढ़ते हो, कोई भी दरूद पढ़ते हो जिससे दरूद का मकसद पूरा हो जाता है, तो आपने कहा उसके बाद फिर दुआ करो, इसमें वसीले की दुआ मेरे लिए मांगो। अब आप ये समझ रहे हैं कि आपने अज़ान का तरीका बताया कि अज़ान यहाँ से यहाँ तक होती है, अल्लाह अकबर से शुरू होकर ला इलाहा इल्लल्लाह पे ख़त्म हो जाती है, लिहाजा मुअज्जिन का काम वहाँ पर अज़ान देना है, दरूद लोगों तक पहुँचाने का काम नहीं है, उसे ज़ाती तौर पर अपना कहना चाहिए। जैसे आप अज़ान सुनते हैं तो आप अज़ान ख़त्म होने के बाद दरूद पढ़ते हैं और दुआ मांगते हैं, वो भी अपनी अज़ान ख़त्म कर ले, अज़ान बंद कर दे, उसके बाद अपनी दरूद पढ़े और इस तरह से अपने लिए दुआ मांगे। लेकिन अगर किसी आदमी को अब जो मसाइल ना जानता हो, अगर हमेशा यही सुनता रहे कि अज़ान होती है उसके साथ साथ ये अल्फाज भी कहे जाते हैं, तो समझेगा कि अज़ान का टुकड़ा ये भी होता है, जबकि हमें इसकी इजाज़त नहीं कि हम किसी को इस तरह समझाएं। इसलिए कि रसूल ने अज़ान अलग बताई है, दरूद अलग पढ़ने का हुक्म है। इसीलिए मैं पहले कह रहा था कि जो चीज़ जहाँ पे कहने का है, कहने की है, वही कहना चाहिए, हर चीज़ को उससे अलग अलग जोड़ के, नहीं जोड़ के नहीं, अलग अलग रखना चाहिए। लिहाजा अज़ान दी जाती है दूसरों को नमाज की तरफ बुलाने के लिए, और दरूद हर किसी के पढ़ने का, किसी को पढ़ने का हुक्म आया हुआ है, चाहे वो अज़ान देता हो चाहे अज़ान सुनता हो, वो अपनी तरीके दरूद पढ़ेगा। तो अज़ान तो बुलंद आवाज़ से लोगों को इत्तला देने के लिए की जाती है, लेकिन दरूद तो आपकी ज़िम्मेदारी, आप पढ़ें, वहाँ से बुलंद आवाज़ से कहने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए कि इसी तरह से कहते कहते लोग यहाँ ये जहन बन जाता है कि यह चीज़ हमारे लिए दीन के उसी हिस्से में दाखिल हो गई है। लिहाजा इस तरह से शरीयत के कामों में जहाँ जिस चीज़ की जो वक्त, जिस चीज़ का जो वक्त बताया गया है, जिसकी उसकी जगह बताई गई है, जो अंदाज़ बताया गया है, लिहाजा कैफियत में जो इतनी अदद बताई गई है उतनी अदद के साथ करने पर इल्तिज़ाम रखना, ये सही शरीयत है। उस अदद में बढ़ा लेना, उस वक्त को कमो बेश कर लेना, या इसी तरह से उस कैफियत को जिस तरह कहा जाना चाहिए उसमें भी कमी बेशी कर लेना, धीरे से कहने का हुक्म हो, बुलंद आवाज़ से कहना, स्पीकर में बोलना मिसाल के तौर पर, तो ये सब दुरुस्त नहीं है। अज़ान आप ख़त्म कीजिए, उसके बाद कहिए इस पर कुछ हर्ज नहीं है। लिहाजा ये इस तरह से कहना दुरुस्त नहीं है। और अगर ये काम अच्छा होता, ऐसे अज़ान भी के साथ यानी दरूद भी बुलंद आवाज़ से पढ़ना, तो असलाफ़ ने भी किया होता, रसूल के ज़माने में भी होता, सहाबे किराम के ज़माने में भी होता, और ताबईन उत्बा ताबईन के ज़माने में भी होता। लिहाजा हम ये कहेंगे ये तरीक़ाकार गलत है। ऐसे आइए इसी जवाब के साथ आज के प्रोग्राम में हम इख्तिताम को पहुँचते हुए आपसे उम्मीद रखते हैं कि इंशाल्लाह जल्द आपसे मुलाकात होगी, जहाँ पर आपसे आपके सवालात और इसी तरह से हमारी जानिब से उनके जवाबात हाजिर किए जाएंगे। अल्लाह ताला अच्छी तौफीक दे, और जो लोग आप तक इस प्रोग्राम के पहुँचाने में तआवुन देते हैं, अल्लाह ताला उन सब का भी तआवुन करे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।